Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Welcome students. Today I am going to teach you first biology chapter number 6. Today our topic is Pili and lecture number 4, right? तो बेटा जी हम बैक्टीरिया के सेल स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ रहे हैं। बैक्टीरिया के सेल की जो स्ट्रक्चर है, इसमें स्ट्रक्चर्स में हमने कल के वीडियो लेक्चर में जिक्र किया था फ्लैजेला और उसके फंक्शंस का। आज हम जिक्र करेंगे पिलाई, ठीक है। पिलाई के साथ साथ हम जिक्र करेंगे इनवेलप का। इनवेलप में स्लाइम और स्लाइम कैप्सूल का जिक्र करेंगे, ठीक है। कैप्सूल, स्लाइम और फिर हम सेल वॉल का भी जिक्र करेंगे। सेल वॉल का कंपोजिशन भी देखेंगे और उसके फीचर्स भी देखेंगे, ठीक है जी। तो शुरू करते हैं। बेटा जी पिलाई, ये मैंने कल भी आपको बताया था कि जो बैक्टीरिया के ऊपर अपेंडेजेस होते हैं, फ्लैजेला से छोटे होते हैं, हॉलो स्ट्रक्चर्स होती हैं, धागानुमा साख्तें होती हैं, इन्हें पिलाई बोलते हैं। तो पिलाई का हॉलो नॉन हेलिकल फिलामेंटस अपेंडेजेस। बेटा जी पिलाई जो है ये हॉलो होते हैं, खाली, और हेलिकल नहीं होते, और धागानुमा उभार से होते हैं, अपेंडेजेस होते हैं, ठीक है जी। तो स्टूडेंट्स दीज आर स्मॉलर देन फ्लैजेला। बेटा जी याद रखना है आपने कि जो पिलाई है ये फ्लैजेला से छोटे हैं, फ्लैजेला से, ठीक है। ये फ्लैजेला से छोटे होते हैं और नॉट इन्वॉल्व, ये इन्वॉल्व नहीं होते इन मोर्टेलिटी। मोर्टेलिटी यानी हरकत में इन्वॉल्व नहीं होते। जो पिलाई है ये हरकत करने में हेल्प नहीं देते। नेक्स्ट हम जिक्र करते हैं पिलाई का प्लाज्म ओनली ऑफ ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनेगा बेटा जी आपका। ये ग्राम पॉजिटिव में नहीं बल्कि ग्राम नेगेटिव में स्टडी किए गए हैं। दीज आर मेड अप ऑफ स्पेशल प्रोटीन। आपको याद होगा कि मैंने बताया था कि जो प्रोकैरियोट्स है उनमें जो फ्लैजेला है वो बना हुआ फ्लैजेलिन प्रोटीन का। जो यूकैरियोट्स का फ्लैजेला है, अगर किसी यूकैरियोट्स में फ्लैजेला स्टडी किए गए हैं तो वो फ्लैजेला ट्यूबुलिन प्रोटीन के बने हुए हैं। लेकिन जो यहाँ जिक्र कर रहे हैं, पिलिन का जिक्र कर रहे हैं बेटा जी, पिलिन एक खास प्रोटीन से बनी है जिसका नाम है, सॉरी जो पिली है ये खास प्रोटीन से बनी है जिस प्रोटीन का नाम है पिलिन। पिलिन प्रोटीन, पिलिन प्रोटीन, ठीक है। फंक्शन देख लेते हैं पिली का क्या है। तो पिली आर इन्वॉल्व इन बेटिंग प्रोसेस। ये बेटिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं बिटवीन सेल्स कॉल्ड कॉन्जुगेशन, यानी कॉन्जुगेशन प्रोसेस। बैक्टीरिया में एक सेल का दूसरे सेल के करीब आ जाना और आपस में मिलना, ये मेटिंग का प्रोसेस है। और ये जो मेटिंग का प्रोसेस है इसे हम क्या बोलते हैं? हम कहते हैं कि ये कॉन्जुगेशन का प्रोसेस है। और कॉन्जुगेशन का प्रोसेस में जो है ये इन्वॉल्व होते हैं। नेक्स्ट हम इसका फीचर देख लेते हैं, फंक्शन जो है। सब पिलाई फंक्शंस आर एज मेड ऑफ अटैचमेंट। ये है इसका इम्पोर्टेंट एक और फंक्शन, अटैचमेंट विद अदर सरफेस। जो बैक्टीरिया है इनको जो पिलाई है ये कोई एक सरफेस है इस तरह से, तो पिलाई है इस सरफेस के साथ जुड़ने में हेल्प करते हैं, चिपकने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है कि सब पिलाई फंक्शन एज अ मीन ऑफ अटैचमेंट ऑफ बैक्टीरिया एंड वेरियस सरफेस, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं इनवेलप का। इनवेलप में बेटा तीन चीजें शामिल हैं, एक कैप्सूल, फिर स्लाइम और सेल वॉल। तो कैप्सूल का सबसे पहले देखते हैं, कैप्सूल, स्लाइम, सेल वॉल। सबसे पहले कैप्सूल को देखेंगे, कैप्सूल के फीचर्स को देखते हैं। इट इज प्रोड्यूस्ड बाय बैक्टीरिया। बेटा जी जो स्लाइम है वो बैक्टीरिया प्रोड्यूस करवाता है एंड मेड अप ऑफ द रिपीटिंग यूनिट्स ऑफ पॉलीसेकेराइड एंड प्रोटीन, या फिर दोनों में, बोथ ऑफ देम। यानी स्लाइम जो है, सॉरी जो कैप्सूल है, या तो ये पॉलीसेकेराइड के रिपीटिंग यूनिट से बना हुआ है, या तो ये प्रोटीन से बना हुआ है, या फिर ये दोनों के मिक्सचर का नाम है, ठीक है। नेक्स्ट हम इसके और फीचर देखते हैं जी कैप्सूल के। इट इज टाइटली बाउंड टू द सेल। ये सेल को मजबूती से पकड़ के रखता है। स्लाइम, सॉरी जो कैप्सूल है ये बैक्टीरिया को मजबूती प्रोवाइड करता है, ठीक है।
यमी चिपचिपाहट वाला है, नेचर दैट गिव्स स्टिकी कैरेक्टर टू कॉलोनीज ऑफ इनकैप्सुलेटेड बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो कि कैप्सुलेटेड है उनमें चिपचिपाहट प्रोड्यूस करवाता है ताकि आपस में कॉलोनी बनाकर चिपक कर रह सके। इसका फंक्शन देखते हैं कि इट इज मेनली इन्वॉल्व इन प्रोटेक्शन। तो बेटा जी याद रखिए कि जो फंक्शन है कैप्सूल का, इसका मेन काम है कि बैक्टीरिया की प्रोटेक्शन करना है। स्लाइम का जिक्र करेंगे, स्लाइम को स्लाइम कैप्सूल बोलते हैं। इसके फीचर्स है कि स्लाइम कैप्सूल इज लूज सोलुबल शील्ड ऑफ मैक्रोमोलेक्यूल्स। मैक्रो बोलते हैं लार्ज, यानी ऐसे मॉलिक्यूल जिनका हाई मॉलिक्यूलर वेट हो। तो स्टूडेंट स्लाइम जो है ये लूज शीट्स हैं किसकी, मैक्रोमोलेक्यूल्स की, और ये सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, और ये सब बैक्टीरिया के होते हैं। इसका फंक्शन अगर हम देखें स्लाइम के फंक्शंस क्या है, इट प्रोवाइड ग्रेटर पैथोजेनिसिटी। पैथोजन आप बोलते हैं रिस्पांसिबल ऑफ डिजीज। इसमें पैथोजेनिसिटी की कैपेसिटी बढ़ जाती है स्लाइम की वजह से, और बैक्टीरिया को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है अगेंस्ट फैगोसाइटोसिस, यानी शिकार होने के लिए। फैगोसाइटोसिस आप बोलते हैं कि ईटिंग प्रोसेस ऑफ सेल, तो बैक्टीरिया की हिफाजत ये करता है। सेल वॉल का जिक्र करते हैं, सेल वॉल का फीचर देखते हैं कि इट इज प्रेजेंट बीनीथ एक्स्ट्रा सेलुलर सबस्टेंस एक्स्ट्रा टू द एक्सटर्नल टू द साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन। तो बेटा जी यहां देखें ये स्ट्रक्चर आपको नजर आ रही है, तो यहां पर तीन लेयर नहीं है, सबसे ऊपर इसका कैप्सूल है, फिर मिड में इसकी सेल वॉल है, और फिर अंदर जो ब्लैक है इसकी सेल मेम्ब्रेन। तो जो ऊपर है वो कैप्सूल है, कैप्सूल के नीचे सेल वॉल है, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर सेल वॉल है, लेकिन कैप्सूल के नीचे है, तो दरमियान में है, ठीक है। और जो ये दरमियान में मौजूद है, और इट इज रिजिड स्ट्रक्चर, ये हार्ड स्ट्रक्चर है। इट इज प्रेजेंट इन ऑल बैक्टीरिया एक्सेप्ट माइकोप्लाज्मा। बेटा जी याद रखें कि जो सेल वॉल है वो सारे बैक्टीरिया में मौजूद होती है, सिवाय एक बैक्टीरिया के जीनस के, उस जीनस का नाम है माइकोप्लाज्मा। कंपोजिशन इसकी देखते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज द कंपोजिशन ऑफ बैक्टीरियल सेल वॉल। वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। सेल वॉल ऑफ मोस्ट यूनिक बैक्टीरिया हैव मैक्रोमोलेक्यूल्स पेप्टाइडोग्लाइकेन। बेटा जी जो प्लांट है उनकी सेल वॉल सेलुलोज की बनी हुई है, काइटिन की सेल बनी हुई है फंजाई की, जबकि बैक्टीरिया की सेल वॉल जो है वो पेप्टाइडोग्लाइकेन। पेप्टाइड का मतलब होता है प्रोटीन, और ग्लाइकेन मतलब कार्बोहाइड्रेट्स। इसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स का मिक्सचर है। तो इट इज फ्रेमवर्क ऑफ लॉन्ग चेन, लॉन्ग ग्लाइकेन चेन, यानी लंबी लंबी ग्लाइकेन की चेन है पॉलीसेकेराइड्स की। वो क्रॉस लिंक है किसके साथ, पेप्टाइड के फ्रैगमेंट्स के साथ, और ये किसके साथ जुड़ी होती है, ये जुड़ी होती है पेप्टाइडोग्लाइकेन से, ठीक है। और बेटा याद रखें कि जो ये पेप्टाइडोग्लाइकेन की कंपोजिशन है ये वेरी करती है मुख्तलिफ बैक्टीरिया, ठीक है। अब इसके एक दो फीचर्स और हैं वो आप नोट कर लीजिए। वो फीचर्स इसमें ये आप देख सकते हैं कि पेप्टाइडोग्लाइकेन के अलावा इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। बेटा जी आप बताते हैं कि पेप्टाइडोग्लाइकेन के अलावा जो बैक्टीरियल सेल वॉल है ये मुश्तमिल होती है लिपोप्रोटीन्स पे, लिपोपॉलीसेकेराइड्स पे, टाइकिक एसिड वगैरह, ये चीज़ें इसमें शामिल होती हैं, ठीक है। और इसका फंक्शन क्या है, इसका मेन फंक्शन ये है कि ये प्रोटेक्शन करता है उसकी सेल की, बैक्टीरियल सेल की, ठीक है। और दूसरा एक और हम जिक्र कर लेते हैं कि जो यू बैक्टीरिया की सेल वॉल है वो डिफरेंट है आर्कियो बैक्टीरिया से, क्योंकि आर्कियो बैक्टीरिया में पॉलीपेप्टाइड या फिर लिपोप्रोटीन्स या ग्लाइकोप्रोटीन्स, ठीक है, या फिर प्रोटीन्स के कंटेंट्स इन्वॉल्व नहीं थे, ठीक है। इसलिए आप बोलते हैं कि सेल वॉल ऑफ यू बैक्टीरिया इज डिफरेंट फ्रॉम सेल वॉल ऑफ आर्कियो बैक्टीरिया इज डिफरेंट फ्रॉम यू बैक्टीरिया, ठीक है। वैसे आप ये नहीं कहेंगे कि सेल वॉल ऑफ यू बैक्टीरिया डिफरेंट फ्रॉम आर्कियो बैक्टीरिया, तो आपको सीधा ऐसे सिंपल वर्डिंग में लिखे जो आपके बुक पे लिखा हुआ है कि सेल वॉल ऑफ आर्कियो बैक्टीरिया, आर्कियो का मतलब होता है बेटा जी एंशिएंट, आर्कियो का मतलब होता है पुराने, ठीक है, और डिफरेंट फ्रॉम यू बैक्टीरिया, यू का मतलब होता है जदीद। तो बेटा जी अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स करें, इंशाल्लाह मैं आपको आंसर करने की कोशिश करूंगा। कल इंशाल्लाह हम इसके जो है ना ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव का जिक्र करेंगे, इसकी क्लासिफिकेशन का जिक्र करेंगे कि ये कौन सी स्टेज है, कौन सी टेक्निक्स है ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव की। फिर
इसके स्ट्रक्चर्स का कंपैरिजन भी करेंगे, किसकी सेल वॉल किसकी